इमेजिन आपके घर में एक छोटा बच्चा है जिसके बीमार होने पर आपने उसे कफ सिरप पिलाकर सुला दिया और वो सुबह उठे ही ना। ये बात सुनकर ही दिल दहल जाता है। जी, कोसते हैं हम खुद अपने हाथों से जहर पिला रहे थे, अपने बच्चे को स्लो पॉइज़न दे रहे थे। दिन-ब-दिन उसको मौत के मुँह में ढकेल रहे थे हम। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में 14 से 16 छोटे बच्चे जो सिर्फ 1 से 5 साल के होंगे बस कोल्ड ड्रिफ्ट नाम का कफ सिरप पीने की वजह से उनकी डेथ हो गई। बच्चों ने जब ये सिरप पिया तो उन्हें थोड़ी देर बाद वॉमिटिंग स्टार्ट हुई, फिर यूरिन आना बंद हो गया और फिर कुछ ही घंटों में किडनी फेल। और जब लैब में इस सिरप को टेस्ट किया गया तो पता चला कि इस सिरप में एक टॉक्सिक केमिकल था, डाइइथाइलिन ग्लाइकोल (DEG). ये टॉक्सिक केमिकल पेंट और ब्रेक फ्लूइड बनाने में यूज होता है। मेडिसिन बनाने में भी इसका यूज होता है, लेकिन उसकी क्वांटिटी 0.1% होनी चाहिए थी, लेकिन इस सिरप में उसकी क्वांटिटी थी 48.6%। मतलब आधे सिरप की जगह सिर्फ ये टॉक्सिक केमिकल भरा हुआ था। इन्वेस्टिगेशन में पता चला कि तमिलनाडु की कंपनी श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स ने ये बनाई थी और कंपनी विजिट में पता चला कि क्वालिटी कंट्रोल मिसिंग था, गलत रॉ मटेरियल यूज हुआ था और फार्माकोविजिलेंस सिस्टम भी एब्सेंट था। इस इंसिडेंट के बाद गवर्नमेंट ने कोल्ड ड्रिफ्ट पर बैन लगाया, ऑफिशियल सस्पेंड हुए और FIR भी हुई। लेकिन सोचो, ये सब तब हुआ जब इतने बच्चों की जान जा चुकी थी। ये सिर्फ एक सिरप का केस नहीं है, ये पूरे हेल्थ केयर सिस्टम का शेम है। सिस्टम फेल हुआ, ऑफिशियल्स ने ठीक से काम नहीं किया और एक कंपनी के प्रॉफिट के चक्कर में इतने बच्चों की जान चली गई। और सिमिलर इंसिडेंट राजस्थान में भी हुआ। मेडिसिन सिर्फ एक दवा नहीं, रिस्पॉन्सिबिलिटी है। इसलिए सभी हेल्थ केयर वालों से रिक्वेस्ट है कि एटलीस्ट अपना काम ईमानदारी से करो।